अस्सलाम वालेकुम क्लास, कैसे हैं आप सब लोग। सो कोर्स नेम इंट्रोडक्शन टू इन्वायरमेंटल साइंसेस एंड लेक्चर नंबर 14। टॉपिक आज का जो हमारा, मैंने आपको लास्ट टाइम बता दिया था, एफिशिएंसी ऑफ वाटर रिसोर्सेज। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अंडरस्टैंडिंग करंट कंजप्शन एंड कॉस्ट। टू बिगिन योर वाटर एफिशिएंसी ड्राइव, यू नीड टू एस्टैब्लिश अ बेस लाइन ऑफ हाउ वाटर इज बीइंग यूज्ड by answering the following question. Number one, where and how is water currently being used in the organization? What volume of water is being consumed and what is the cost of supply and disposal? A water mass balance will help you to understand your current consumption and determine the most effective areas to target for invention. तो हम यहाँ पे एक वाटर मास बैलेंस बनाएंगे भी, जिससे हम बता सकते हैं कि किस तरह के हम अगर ये यूज़ इस वाटर को किस तरह से यूज़ करें तो हम किस हद तक वाटर को सेव कर सकते हैं। सो इम्प्लीमेंटिंग एफिशिएंसी इम्प्रूवमेंट्स टू डिलीवर चेंज, इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू कंसीडर द मोस्ट इफेक्टिव वे टू मिनिमाइज कंजम्पशन एंड इम्प्रूव वाटर एफिशिएंसी। दिस कुड बी थ्रू इंस्टॉलेशन ऑफ वाटर सेविंग टेक्नोलॉजीज, अडॉप्टेशन ऑफ गुड मैनेजमेंट प्रैक्टिस, अवेयरनेस राइजिंग द की इश्यूज और अ कम्बिनेशन ऑफ ऑल थ्री। द गाइड कैन सेव यू मनी एंड हेल्प टू रिड्यूस द अमाउंट ऑफ वाटर यू यूज बाय फॉलोइंग अ सीरीज ऑफ फ्री और लो कॉस्ट सोल्यूशन। सो वाई इम्प्रूव वाटर एफिशेंसी? रिड्यूसिंग वाटर कंजम्पशन मेक्स कमर्शियल एंड इन्वायरमेंटल सेंस। It saves money, can enhance your organization's reputation and help to preserve natural resources. However, while improving water efficiency in itself is an attractive goal, many organizations unfortunately don't know how to take their first step on the journey towards improved performance. Improve financial position. In simple terms, by using less water, purchase and disposal cost will go down, immediately improving your bottom line. However, by reducing your water consumption, you can also gain additional benefits such as minimizing labor cost, reduce maintenance requirements, lowering energy cost and so on. Effective environmental leadership. The public sector has historically played a leading role in the effective management of environmental initiatives. By taking a lead on improving water efficiency in your own organization, you can demonstrate this environment, encouraging your supply chain of customer, suppliers and partners organization to improve their own status. Develop a water mass balance for your site. A water mass balance is based on the simple concept that what goes in must goes out. So simple सा हमारे water mass balance का एक concept है और वो ये है, what goes in must come out. Ideally your water balance will numerically account for the type and sources of water entering your organization, where water is used and how water is existing your organization. It is a dynamic tool that should be revised and updated regularly on new data and site water use knowledge becomes available. Its complexity generally relates to the complexity of the water using activities on site and the scale of your organization. Ideally, it should look to capture towards of 90% of the incoming consumption. The key benefit of preparing and maintaining a site-wide water mass balance include. तो water mass balance को हमारे पास इसको use करने के या इसको बनाने के इसके क्या benefits हो सकते हैं वो देखते हैं। First of all, improve understanding of where, how and why water is used on site. Where, how and why water is used on site. Identification of inefficiencies, leaks and loses. जहाँ जहाँ पे मतलब अगर छोटे से भी अगर आप बात करें, लेवल पे अगर हम बात करें, सिर्फ एक हाउस की अगर बात करें, तो अगर हम वाटर को एफिशिएंटली यूज़ करना चाह रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए वेयर, हाउ एंड व्हाई वाटर इज़ यूज्ड।
मतलब घर में वाटर किस किस पर्पसेस के लिए यूज़ हो सकता है वो आगे चल के हम इसमें देखते भी हैं। नंबर वन, जैसे टॉयलेट्स में यूज़ होता है वाटर, क्लॉथ वॉशिंग में यूज़ होता है, ड्रायर में यूज़ होता है, इसके अलावा डिश वॉशिंग में यूज़ होता है। तो नंबर टू, आइडेंटिफिकेशन ऑफ इनएफिशिएंसीज, लीक्स एंड लूजेस। नंबर थ्री, हेल्प टू बिल्ड अ बिजनेस केस फॉर इम्प्लीमेंटिंग इम्प्रूवमेंट एक्शंस। असिस्ट टू वेरीफाई एक्यूरेसी ऑफ योर वाटर एंड वेस्ट वाटर बिल्स। एफिशिएंट यूज, द कंसर्न फॉर बेटर वाटर यूज इज नॉट न्यू। In fact, many of the irrigation techniques such as land leveling or a reduction of evaporation are very old. Some of these actions were isolated as the case of risk or were designed to reduce the problem of pollution by sewage. Efficient use not only is beneficial to system which uses it, but it also means improvements for users. For example, saving the liquid in residential R as mean less exploitation of rivers and aquifers, improve water quality, a reduced need for new constructions. In addition, by reduction consumption, there is less waste water, less need for drainage, that treatment is easier and less risk of pollution of the receiving bodies. At this level, water can be classified into two portions. Number one, internal, and second one, external. In those homes that have gardens can reach the use of water, 50% of water in each type of use. So, ये internally और externally किस तरह से use होते हैं, इनके use को discuss करते हैं। Interior application. In a house, water can be used for domestic consumption. अब वो कहाँ कहाँ हो सकते हैं? In the toilets, in the showers, in taps and dishwashers, in washing machines, in water taps and dishwashers. Home exterior uses. Exterior uses को देखते हैं। First one, watering gardens. अब ये तो हमें पता है कि अगर आप घर में, अगर आपने छोटा सा अपना गार्डन बनाया हुआ है, तो उसके लिए जो वाटरिंग टाइम होता है वो सबसे बेस्ट होता है अर्ली मॉर्निंग या फिर लेट नाइट। तो अगर आप, ऐसा नहीं है कि आपके पास, अगर आपने कोई अपने लिए छोटा सा गार्डन भी बनाया हुआ है, तो उसको अगर आप पानी दे रहे हो तो जब आपका दिल करे आप तब दें, ऐसा नहीं है। इसको अगर हम वाटर को एफिशिएंटली यूज़ करना चाहते हैं तो हमारे पास प्रॉपर कंडीशंस होनी चाहिए, रूल्स होने चाहिए कि हम अपने वाटर को एफिशिएंटली कैसे यूज़ कर सकते हैं, और दूसरा लेस वाटर यूज़ किस तरह से किया जा सकता है ताकि वाटर के रिसोर्सेज को सेव किया जा सके। सो एडिक्वेट गार्डन्स इरीगेशन प्रैक्टिसेस आर द बेस्ट टेक्निक टू सेव वाटर। The most appropriate time to water is between 4 to 8 a.m. because during that time the network pressure is higher, the dispersion caused by the wind is low and the evaporation losses are miserable. However, this schedule may be uncomfortable and is recommended as an option watering from 8 to 12 night or early morning hours. तो हमारे पास जो बेस्ट टाइम है वो अर्ली मॉर्निंग इसलिए होता है क्योंकि अर्ली मॉर्निंग अगर आप वाटर प्लांट्स को पानी दे रहे हो तो उसमें क्या होता है कि आपका एक तो हीट, जो हीट की, सन की टाइमिंग जो होती है, वाटर इवेपोरेट करता है। जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा वाटर उतनी जल्दी इवेपोरेट करता है। सो डे टाइम में अगर आप वाटर को यूज़ कर रहे हो तो वो बहुत जल्दी, हीट की वजह से वो बहुत जल्दी इवेपोरेट हो जाता है, तो आपको फ़ायदा नहीं होगा। प्लांट की रूट्स तक तो वाटर इतना नहीं जाएगा जितना वो इवेपोरेट हो जाएगा। सो आपका पर्पज़ भी पूरा नहीं होगा, दूसरा वाटर की जो वाटर जो यूजेज है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन इसी के अगेंस्ट अगर आप यही टाइम अपना चेंज करें और अर्ली मॉर्निंग यूज़ करें या लेट नाइट आवर्स यूज़ करते हैं, तो उस टाइम पे जो इवेपोरेशन का प्रोसेस होता है वो बहुत कम होता है। इसलिए बेस्ट टाइमिंग जो है वो 4 टू 8 एएम होती है, या लेट नाइट अगर हम बात करें तो 8 टू 12 होती है। नंबर टू, कार वॉश। वन ऑफ द बिगेस्ट वे ऑफ वेस्ट वाटर इज़ वॉशिंग कार्स थ्रू द होज। इट इज़ रिकमेंडेड टू डू विद अ बकेट एंड अ डिस्क क्लॉथ एंड सपोर्ट द डेवलपमेंट ऑफ पब्लिक सर्विसेज दैट reuse water. Number three, plants native to the region. The plants that more efficiently consume water in a region are the natives. The combination of these with rocks and gravel
कैन गिव द अट्रैक्टिव अपेयरेंस एंड कंज्यूम वेरी लिटल वाटर. सो जो नेटिव प्लांट होते हैं वो वाटर ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, तो इसके लिए एक नई टेक्निक यूज़ की जा रही है जिसको यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं की, ज़ीरो फाइट्स. वो ज़रा ज़्यादा बायो के टर्म में चला जाता है. ज़ीरो फाइट्स में क्या होता है, मतलब कम्बिनेशन होता है प्लांट्स का, या दो प्लांट्स का, या जैसे कैक्टस फैमिली के प्लांट्स जो होते हैं वो इसमें आते हैं ज़ीरो फाइट्स में. सो ये भी एक टेक्निक यूज़ की जाती है क्योंकि जो नेटिव प्लांट्स होते हैं वो ज़्यादा वाटर कंज्यूम करते हैं. नंबर फोर, पूल्स. द फैक्टर्स कॉजिंग वेस्ट इन द पूल्स आर फिल्ट्रेशन एंड इवेपोरेशन. फिल्ट्रेशन और इवेपोरेशन दोनों प्रोसेस आपको पता होंगे. टू रिड्यूस लूजेस फ्रॉम दीज कॉजेज इज रिकमेंडेड टू चेक द स्टेट ऑफ द वॉल्स एंड द बॉटम ऑफ द पूल्स एंड द यूज ऑफ कवर्स टू अवॉइड इवेपोरेशन. सो अगर इवेपोरेशन को अवॉइड करना है तो उसके लिए हम कवर्स यूज़ करते हैं ताकि जितना भी लिक्विड या वाटर है इवेपोरेट अगर हो रहा है तो ऊपर कोई शेड होना चाहिए, कोई कवर होना चाहिए जिसके ऊपर वेपर्स लगें लेकिन बाद में वो कंडेंस हो जाएं, कंडेंस होकर वो दोबारा से लिक्विड में चेंज हो जाएं. इंडस्ट्रीज़. अब इंडस्ट्रीज़ किस तरह से वाटर यूज़ करती हैं या वाटर किस तरह से वेस्ट हो रहा है उसके बारे में देखते हैं. इंडस्ट्रीज़ कैन ऑल्सो मेक अ बेटर यूज़ ऑफ वाटर. मशीनरी प्रोसेसेस एंड स्पॉटिंग सर्विसेज रिक्वायर लार्ज अमाउंट ऑफ दिस रिसोर्स दैट कैन बी रिड्यूस्ड विद एफिशिएंट टेक्निक्स. द क्वालिटी ऑफ वाटर रिक्वायर्ड वेरीज बाय टाइप ऑफ इंडस्ट्री. फॉर एग्जांपल, ऑयल माइनिंग रिक्वायर्स लेस क्वालिटी देन फार्मास्यूटिकल्स एंड देयर यूज इन द प्रोसेस सो इन द सेम इंडस्ट्रियल प्लांट मे बी रिक्वायर्ड डिफरेंट वाटर क्वालिटी इन सेवरल प्रोसेस. इंडस्ट्रियल यूज़ ऑफ वाटर कैन बी डिवाइडेड इंटू थ्री ग्रुप्स. नंबर वन, हीट ट्रांसफ़र, पावर जनरेशन और एप्लीकेशन टू प्रोसेसेस. हीट ट्रांसफ़र, इट इज़ यूज इन हीटिंग और कूलिंग प्रोसेसेस. फॉर द फर्स्ट, यूजली स्टीम जनरेशन बॉयलर्स बाई यूजिंग द कॉम्बिनेशन ऑफ कोल, ऑयल, गैस और वेस्ट प्रोडक्ट्स आर यूज. For cooling, water circulation is used by means of cooling towers or ponds. Number two, power generation. Most of the energy generated in many countries come from power plants using steam generators adapted to move turbines. Vapor recovery capacitors are used, making to establish replacement volume at 1% of the total water supply to the plant. Number three, application to processes. There are many processes in which water is needed. One of which is the transport of materials, case in which pipe or channels are used. The industries of pulp and paper, food canneries, coal and sugar mills are the most likely to use this method. The main action of efficient use in the industrial level are recirculation, reuse, reduction in consumption. In all three cases, the basic two activities are necessary: measuring the water quality and monitoring water quality. So, इनको डिटेल से डिस्कस करना तो हमारे लिए लाजमी नहीं है. हमारा बेसिक पर्पज़ इस टॉपिक को पढ़ने का ये था कि हमें वाटर रिसोर्सेज की पता चल सके, हमारे जो वाटर रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, वो हम उनको किस तरह से हम उन्हें यूज़ कर सकते हैं, उनको विदाउट डिप्लीशन उनको यूज़ करना, और अपने नेचुरल रिसोर्सेज को सेव किस तरह से किया जा सकता है. ये सारे कॉमन यूज़ थे जहाँ पे वाटर यूज़ होता है और हम इनको यूज़ करने में कोई स्ट्रेटजी नहीं बनाते, हमारे कोई रूल्स नहीं होते कि हम कोई एस्टिमेशन नहीं होता कि किस तरह से इसको यूज़ किया जाएगा. सो इसको अपने नेचुरल रिसोर्सेज को सेव करने के लिए हमें कुछ रूल्स बनाने चाहिए, हमें अपने रिसोर्सेज को, नेचुरल रिसोर्सेज को सेव करना चाहिए. तो इसका आप अंडरलाइन करेंगे, इसको खुद से ढूंढेंगे इसके हमारे पास क्या क्या मेथड्स हो सकते हैं, हम किस तरह से अपने जो वाटर सोर्सेज होते हैं उनको किस तरह सेव कर सकते हैं, कौन से ऐसे सोर्सेज हैं जहाँ जिनकी वजह से वाटर ज़्यादा वेस्ट होता है, किन सोर्सेज की वजह से लेस होता है और उनको मज़ीद किस तरह से इम्प्रूव किया जा सकता है. वो सारी जो इम्प्रूवमेंट्स हैं उनको यहाँ पर आप कोट करोगे. सो यहाँ तक आज का हमारा टॉपिक था. नेक्स्ट इंशाल्लाह हम अगले टॉपिक के साथ अगले क्लास में मिलेंगे. अल्लाह हाफिज़ बच्चों.